डीजे एमपीएस कृपया आपको सावधान किया जाता है कि डीजे से दूर रहें, वरना डीजे की बेस से आपके आगे गीला और पीछे पीला हो सकता है। अजीतगंज का मशहूर डीजे एमपीएस कुसमरा रोड अजीतगंज मैनपुरी। हमसे कॉल करने के लिए संपर्क करें 6397172021। डीजे एमपीएस अजीतगंज। तुम कभी जो रूठ गई तो तरकीब बता देना मनाने की, मैं जिंदगी गिरवी रख दूंगा, तुम कीमत बता देना मुस्कुराने की। डीजे एमपीएस अजीतगंज। हाई टेक किसी कवि ने क्या खूब लिखा है, वो की बहु किसे था पटा कोना जिसका बलमा पावरफुल है। चलो बेटा। हमारे YouTube चैनल डीजे एमपीएस